ਵੈਸੇ ਨਾ ਇੱਕ ਟਾਈਮ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਸਾਡੀ ਇਸ ਮਾਰਕੀਟ ਦੇ ਅੰਦਰ ਨਾ ਰਾਤੀ 11-11 12-12 21 ਵਜੇ ਤੱਕ ਨਾ ਰੌਣਕ ਲੱਗੀ ਰਹਿੰਦੀ ਸੀ, ਗੈਦਰਿੰਗ ਹੁੰਦੀ ਰਹਿੰਦੀ ਸੀ, ਗੈਦਰਿੰਗ ਵੀ ਹੁੰਦੀ ਸੀ, ਪਲੱਸ ਨਾ ਇੱਥੇ ਨਾ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਵਾਲੇ ਨਾ ਗੋਲੇ ਵਾਲੇ ਖੜੇ ਹੁੰਦੇ ਸਨ, ਕੁਲਫੀਆਂ ਵਾਲੇ ਖੜੇ ਹੁੰਦੇ ਸਨ, ਚੁਸਕੀ ਬੰਟਾ, ਮਤਲਬ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਦੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਖੜੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਸਨ ਮਿਲਦੇ ਸੀ। ਹੁਣ ਤਾਂ ਯਾਰ ਇਹ ਸਭ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨਾ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਜਲਦੀ ਤੋਂ ਮਿਲਣਗੀਆਂ, ਅਗਰ ਮਿਲਣਗੀਆਂ ਵੀ ਨਾ ਤਾਂ ਬੰਦੇ ਦਾ ਨਾ ਯਾਰ ਖਾਣ ਦਾ ਮਨ ਕਰੇਗਾ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਬਾਹਰੋਂ ਇਸ ਵੇਲੇ ਬੰਦਾ ਹਰ ਬੰਦਾ ਅਵੋਇਡ ਕਰ ਰਿਹਾ ਖਾਣਾ, ਪਰ ਕਰਨਾ ਵੀ ਚਾਹੀਦਾ। ਬਟ ਪਟਨਾ ਵੈਸੇ ਟਾਈਮ ਨਾ, ਪਟਨਾ ਵੈਸੇ ਹੁਣ ਨਾ ਟਾਈਮ ਪੂਰਾ ਦਾ ਪੂਰਾ ਚੇਂਜ ਹੋ ਜਾਏਗਾ, ਮਤਲਬ ਇਹ ਨਾ ਪੁਰਾਣਾ ਵਾਲਾ ਟਾਈਮ ਆ ਜਾਏਗਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਰਾਤੀ ਜਲਦੀ ਸੋ ਜਾਓ, ਸਵੇਰੇ ਜਲਦੀ ਉੱਠੋ, ਸਿੰਪਲ ਲਾਈਫ ਜੀਓ, ਸਿੰਪਲ ਮਤਲਬ ਸਿੰਪਲ ਬਿਲਕੁਲ ਸਿੰਪਲ ਵਾਲੀ ਲਾਈਫ ਦੇ ਅੰਦਰ ਨਾ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਦੇ ਸਾਰੇ ਚਲੇ ਜਾਵਾਂਗੇ ਐਂਡ ਸ਼ੋਅ ਆਫ ਬਿਲਕੁਲ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। ਔਰ ਇਹ ਬੰਦਾ ਸਾਡਾ ਨਾ ਬਹੁਤ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੋਇਆ ਪਿਆ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹਨੂੰ ਨਾ ਯਾਰ ਛੋਲੇ ਭਟੂਰੇ, ਮੋਮੋਸ, ਇਹ ਸਾਰੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਖਾਣ ਦਾ ਸ਼ੌਕੀਨ ਹੈਗਾ ਵੇ। ਮੈਂ ਸੱਚੀ ਨਹੀਂ ਮਿਲ ਰਿਹਾ ਮਾਲ ਖਾਣ ਨੂੰ, ਫਿਰ ਤੋਂ ਪੁੱਛੋ ਯਾਰ ਕਿੰਨਾ ਬੁਰਾ ਹਾਲ ਹੈ, ਕਿੰਨਾ ਬੁਰਾ ਹਾਲ ਹੈ, ਗੱਲ ਦੱਸ, ਮੈਨੂੰ ਦੱਸ, ਅੱਜ ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਦੱਸ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਦੱਸ, ਸਾਰੇ ਪੁੱਛਦੇ ਹੈਗੇ ਨੇ ਕਿੰਨਾ ਬੁਰਾ ਹਾਲ ਹੈ ਤੇਰਾ, ਬਾਹਰ ਨਿਕਲ ਕੇ ਵਾਪਸ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਯਾਰ, ਡਰ ਦੇ ਦਿਖ ਜਾਣ, ਬਟ ਸਿਰਫ ਕਰੋਨਾ ਦੇ ਡਰ ਕਰਕੇ ਅਵੋਇਡ ਕਰਨਾ ਪੈਂਦਾ ਹੈ। ਹਾਂ ਕਿ ਨਹੀਂ ਛੱਡੋ, ਕਿਉਂਕਿ ਆਪਣੇ ਤਾਂ ਗੱਲ ਹੁੰਦੀ ਨਾ ਤਾਂ ਬੰਦਾ ਖਾ ਲੈਂਦਾ। ਵੈਸੇ ਇਹ ਗੱਲ ਵੈਸੇ ਬਿਲਕੁਲ ਫੈਕਟ ਹੈਗੀ ਹੈ ਕਿ ਯਾਰ ਮੂੰਹ 'ਚ ਨਾ ਕਦੀ ਨਾ ਯਾਰ ਮਤਲਬ ਕਈ ਵਾਰੀ ਨਾ ਟੇਸਟ ਆਉਂਦਾ, ਅਸੀਂ ਘਰ ਦਾ ਖਾ ਖਾ ਕੇ ਨਾ ਬੋਰ ਹੋ ਜਾਂਦੇ। ਨਹੀਂ ਯਾਰ ਐਸੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਐਸੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਖਾਣ ਵਾਲੇ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਕੰਪੀਟ ਕਰ ਸਕਦੇ। ਨਹੀਂ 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 ਐਸੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਦੇਖ ਘਰ ਦਾ ਖਾ ਖਾ ਕੇ ਨਾ ਬੋਰ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਹੈਗੇ ਆ, ਸਮਝ ਆਉਂਦੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਘਰ ਦਾ ਖਾਈਏ ਕਿ ਬਾਹਰ ਦਾ ਖਾਈਏ, ਘਰ ਦਾ ਖਾ ਖਾ ਕੇ ਸਮਾਨ ਬਾਹਰ ਲੈ ਕੇ ਜਾ ਕੇ ਖਾਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰੋ, ਘਰ ਦਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਰਹੇਗਾ ਤਾਂ ਖਾਣਾ ਜੋ ਜੀ, ਸਹੀ ਆਈਡੀਆ ਨਾ ਦੱਸਣਾ ਵਾਲਾ ਆਈਡੀਆ। ਸਹੀ ਹੈ, ਸਹੀ ਸਹੀ ਹੈ ਯਾਰ, ਸਹੀ ਹੈ। ਵੈਸੇ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਦੁਬਈ ਵੀ ਜਗ੍ਹਾ ਸੀ ਨਾ ਹੁਣੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਲੋਕਡਾਊਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਹੀ ਦੁਬਈ ਤੋਂ ਆਇਆ ਹੈਗਾ ਵਾਪਸ, ਮੈਂ ਉੱਥੇ ਵੀ ਨਾ ਯਾਰ ਪਹਿਲੇ ਤਾਂ ਕੁਝ ਦਿਨ ਤੱਕ ਨਾ ਤਰਸਦਾ ਰਿਹਾ ਕਿਉਂਕਿ ਨਾ ਮੈਨੂੰ ਵੈਜ ਖਾਣਾ ਮਿਲ ਨਹੀਂ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਫਿਰ ਮੈਂ ਟੂੰਡ ਲਿਆ। ਸਾਰਾ ਨੌਨ ਵੈਜ ਹੀ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਨਾ ਯਾਰ, ਦੁਬਈ ਤਾਂ ਉਹ ਹੈ, ਦੁਬਈ ਵੀ ਸਾਰੀ ਕੰਟਰੀ ਹੈ, ਗੱਲ ਤੇਰੀ ਮੁਸਲਿਮ ਕੰਟਰੀ ਹੈ, ਮੁਸਲਿਮ ਹੈ ਤੇ ਉਹ ਇਸਲਾਮਿਕ ਕੰਟਰੀ ਹੈ, ਉੱਥੇ ਨੌਨ ਵੈਜ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈਗਾ ਵੇ ਐਸ ਕੰਪੇਅਰ ਟੂ ਵੈਜ ਦਾ। ਬਟ ਤੇਰੇ ਭਰਾ ਨੇ ਨਾ ਵੈਜ ਵਾਲੀ ਜਗ੍ਹਾਵਾਂ ਵੀ ਨਾ ਬੜੀ ਸਾਰੀ ਨਾ ਲੱਭ ਲਈਆਂ ਸਨ ਐਂਡ ਉਹਦੀ ਵੀ ਮੈਂ ਵੀਡੀਓ ਬਣਾਈ ਹੋਈ ਹੈ, ਮੈਂ ਵੀਡੀਓ ਵਿੱਚ ਮਿਲ ਜਾਂਦਾ ਸੀ ਉਧਰ ਇਜ਼ੀਲੀ। ਹਾਂ ਉਧਰ ਨਾ ਵੈਜ ਬੜਾ ਇਜ਼ੀਲੀ ਆਰਾਮ ਨਾਲ ਮਿਲ ਜਾਂਦਾ, ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਵੈਜ ਵਾਲੀ ਵੀਡੀਓ ਦਿਖਾਵਾਂ ਤੈਨੂੰ, ਮੈਂ ਦੇਖਣੀ ਹੈ, ਚੱਲ ਵੈਜ ਵਾਲੇ, ਚੱਲ ਚੱਲ ਦੇਖ, ਇਹ ਦੇਖ। वैसे ना यार मैंने एक चीज़ नोटिस करी है दुबई के बारे में कि यार अगर यहाँ पर आप काम करने आते हो ना तो स्टार्टिंग में जब तक आपकी सेटिंग नहीं होती ना तब तक यार बहुत गंदी वाली स्ट्रगल है। मैंने जो नोटिस किया ना कि यार लोग यहाँ पे ना 2,000-2,500 दरम में काम कर रहे हैं, 2,000-2,500 दरम ना इस टाइम पर कुछ भी नहीं होते हैं, 40-50 हज़ार रुपये हैं, और उसके अंदर यार आपको पैसे बचाने भी, अपना खर्चा भी कवर अप करना है एंड घर पर भी पैसे भेजने हैं, तो यार स्टार्टिंग की लाइफ तो बहुत गंदी वाली है। बट हाँ, अगर आपकी एक बारी सेटिंग हो गई एंड अगर आप 4,000-5,000 दरम कमाने लग गए हो तो यार फिर आप यहाँ के राजे हो राजे। उसके अलावा ना जैसे कि यार अगर आप वेजिटेरियन हो जैसे मैं हूँ तो थोड़ा सा ना यार मुश्किल है यहाँ पे यार कि वेज फूड ना यार आपको हर जगह पे ना इजीली अवेलेबल नहीं होता, और घर पे तो आपने सुबह खा लिया, अगर आप किसी होटल में रह रहे हो सुबह के टाइम पे आपने होटल में ब्रेकफास्ट कर लिया, ब्रेकफास्ट के अंदर भी ना यार आपको कोई बहुत हैवी वाला पंजाबी फूड नहीं मिलने वाला, एक लाइट फूड मिलेगा, फ्रूट्स वगैरह मिल गए, ब्रेड्स वगैरह मिल गई, ये सब चीज़ें मिलती हैं। बट यार हम तो इंडियन लोग हैं, पंजाबी लोग हैं, हमें तो यार पंजाबी फूड की आदत है, तो यार अभी का ना प्लान मेरा कुछ ऐसा ही है कि आज ना मैंने कुछ ऐसी जगहें ढूंढनी है जहाँ पर यार पंजाबी फूड मिलता हो, थोड़ा सा पेट भर के मैं खा सकूं, और बस यही है कि इस टाइम पे मैं जा रहा हूँ कुछ ना मार्केट को एक्सप्लोर करने, थोड़ा पंजाबी फूड ढूंढने, थोड़ा वेजिटेरियन फूड ढूंढने, ताकि यार अगर आप यहाँ पे आ रहे हो तो थोड़ा सा ना इजीली आपके लिए भी इजी हो जाए कि यार हमें पता लग जाए आपको कि पंजाबी फूड कहाँ मिलता है। ठीक है, चलते हैं ढूंढते हैं मार्केट में, एग्जैक्टली मेरे को पता भी नहीं है बट मैं गूगल पर चेक कर रहा हूँ तो एक दो जगहें चेक करा के वो दिखा रहा है, चलते हैं वहाँ चल के देखते हैं क्या चीज़ मिलती है और क्या टेस्ट होगा, बाकी जो भी कुछ होगा साथ साथ रिकॉर्ड करते रहेंगे। ठीक है, यहाँ पे ना वैसे पाकिस्तानी रेस्टोरेंट बहुत सारे हैं और वहाँ पे आपको हर तरीके का खाना मिल जाएगा, वहाँ पर आपको वेज खाना भी मिलता है, वेज भी मिलता है और नॉन वेज भी मिलता है। बट ना मैंने कुछ सुना है कि यार जैसे कि हम लोग बाहर आते हैं और इंडियंस लोग हैं ना, तो इंडियन लोग जो वहाँ पे इंडिया के अंदर रह के भी अगर नॉन वेज खाते हैं ना तो वो भी नॉन वेज नहीं खा पाते बाहर आके, क्योंकि हर किसी को यार अपने देश का टेस्ट ही अच्छा लगता है। मुझे नॉन वेज के बारे में ज़्यादा नॉलेज नहीं है, इतना पता है कि टेस्ट डिफरेंट होता है यहाँ का और वहाँ का, बट मैं इस टाइम पे ढूंढने जा रहा हूँ वेज फूड जिसका टेस्ट थोड़ा सा सिमिलर हो हमारी कंट्री के अकॉर्डिंगली। ठीक है,
तो मैं अभी इस टाइम पे खड़ा हूँ शोक अल फहीदी के बाहर गेट नंबर 2 पे, एंड यहाँ पे मैं आसपास देख रहा हूँ कि कुछ दुकानें हैं, कुछ रेस्टोरेंट्स हैं जहाँ पे हमें ना इंडियन खाना, वेज खाना मिल सकता है। तो एक एक करके चल के देखते हैं किसके पास क्या चीज़ है और प्राइस किसका ठीक है, टेस्ट किसका बढ़िया है, ये सारी चीज़ें चल के आज एक चेकआउट करते हैं। तो ये वाला जो बेसिकली कॉम्प्लेक्स है, मैं आपको बता देता हूँ कि ये कॉम्प्लेक्स मीना बाज़ार में है, दुबई में मीना बाज़ार उसके पास। इस गेट नंबर 2 के बिल्कुल सामने है मुंबई स्वाद रेस्टोरेंट, एंड इनके मेन्यू में मुझे यहाँ से दिख रहा है वेज थाली, नॉन वेज थाली, बिरयानी, डोसा, पाव भाजी, आलू चाट, चाय, कॉफ़ी, लस्सी, भेलपूड़ी, समोसा चाट, दही कचौड़ी चाट। तो कोई बात नहीं, अब ये थोड़ा आगे चलते हैं, देखते हैं 2-4 और दुकानें, एंड उसके बाद फिर डिसाइड करेंगे किसके पास क्या खाना चाहिए। तो यहाँ मेरे को एक और शॉप मिली है, भरत रेस्टोरेंट। वैसे इनका मैं वीडियो ऑलरेडी पहले बना चुका हूँ, बट वो उनकी दूसरी ब्रांच थी। इस ब्रांच के अंदर आपको यहाँ पे मुझे समोसा, आलू चाट, गोलगप्पे, पकोड़े, गुलाब जामुन, ये सब चीज़ें दिख रही हैं। वैसे इनके पास काफ़ी वैरायटी है, बहुत अच्छी ऑप्शंस हैं, प्राइस वगैरह भी इनके बिल्कुल रीज़नेबल हैं, कि हर चीज़ में बहुत इन्होंने प्राइस सोच समझ के रखे हुए हैं। ये इनकी वेज स्पेशल थाली के अंदर मिलता है जो 14 दरम की है सिर्फ, और पेट भर के अनलिमिटेड खाओ, है ना, बहुत बढ़िया मस्ती। पनीर है, आलू की सब्जी है, दाल है, रायता है, खीर है, चावल है, सैलड है, और रोटियां जितनी मर्जी खाओ, सब्जियां, दाल सब्जी जितनी मर्जी भरी हो, बेस्ट चीज़ है यार ये। ये चेक करो, प्योर वेजिटेरियन अनलिमिटेड यमी वेजी स्पेशल थाली, मतलब एक थाली जो है ना वो 14 दिरहम की है। पार्सल वगैरह चीज़ें भी हैं, बट अपने को तो यार ये बहुत वारा खाती है, बहुत पॉकेट फ्रेंडली है ये, बहुत पॉकेट फ्रेंडली, पेट भर के बंदा खाता है, खासकर जो यार हम जो टूरिस्ट लोग हैं ना यार, हमें ये बहुत बेनिफिट देती है, पैसे भी बचते हैं, घर जैसा टेस्ट भी मिलता है, मज़ा भी बहुत आता है, पेट भर जाता है पूरा का पूरा, अच्छा वाला पेट भर गया मेरा, अच्छा वाला। अब आगे चलते हैं, कुछ एक दो चीज़ें और एक्सप्लोर करेंगे एंड कुछ देखते हैं। दिस इज़ दी हाइपर मार्केट शोक अल फहीदी, गेट नंबर 1। हम लोग जो भी खा कर आए हैं वो गेट नंबर 2 से खा कर आए हैं, भरत वाला वहीं पर ही है, एंड एक लस्सी की शॉप भी वहीं पर ही है, बट अभी खाने का मन नहीं है, थोड़ा मार्केट एक्सप्लोर करते हैं और चीज़ें देखते हैं, उसके बाद अगर मन होगा तो लस्सी पीने जाएंगे, ठीक है। तो मुझे यहाँ मीना बाज़ार में एक ये ऐसा वेज स्टोर मिला है जहाँ पे आपको जैन फूड भी मिलता है, मतलब तो आप सोच सकते हो कि यहाँ पर प्रॉपर प्योर वाला वेज खाना है, गुजराती खाना, चाइनीज़, पंजाबी थाली, साउथ इंडियन, हर चीज़ है यहाँ पे, प्राइजेस भी ठीक है, अच्छा स्टोर है, डाइनिंग हॉल भी इनके पास अंदर इनसाइड में, बहुत बढ़िया है। बट ये स्टोर सिर्फ मीना बाज़ार में है, मुझे अभी और कहीं नहीं दिखा। चलो अभी आगे चलते हैं और देखते हैं। यहाँ पर तो यार लाइन लगी हुई है, देसी खाना रेस्टोरेंट, इंडियन खाना, और स्टार्टिंग देखो 580 से है, थाली 9 दरम की है, काफ़ी कुछ दिख रहा है मुझे यहाँ पर भी, सही है यार ये भी सही है। जो एक चीज़ मुझे अभी पता लगी है ना, मतलब मुझे भी नहीं पहले पता था कि यहाँ पे वेज फूड, वेज रेस्टोरेंट्स बहुत सारे हैं,
बहुत सारे हैं मीना बाजार के अंदर। और ये गाड़ी तो बहुत ही अच्छी लगती है मेरे को, मस्त लगती है, मस्त वाली। आप रोटी देख रहे हो मेरे पीछे, रोटियां बन रही हैं तंदूर के अंदर, कि एक रोटी एक धर्म की है और वो भी आटे की है। यार बहुत रीजनेबल, बहुत सस्ता, मस्त वाला जुगाड़ है ये कि रोटी यहाँ से ले सकते हो, सब्जी कहीं और से ले सकते हो। वैसे मैं ऐसा बोल नहीं रहा, बट रोटियां मिलती हैं यहाँ पर ताकि आपको घर पर बनानी ना पड़े, बट एक धर्म की एक रोटी, तो यार बहुत सही चीज़ है यार। आओ आगे चलें, आगे देखते हैं और क्या दिखता है। घूमते घूमते मैं एक दुकान पर आया था, मैंने यहाँ से थोड़ा सा पनीर लिया है। ये एक किलो पनीर है, आपके हिसाब से कितने का होगा, एक आइडिया लगाओ। ये इंडिया के हिसाब से 600 रुपये किलो है, इंडिया के हिसाब से। इंडिया में होता है 200-250 रुपये किलो, यहाँ अपने को मिला 600 रुपये किलो। चाहिए भाई, प्रोटीन चाहिए हमारे को, इस करके ले लिया। चलो आगे चलते हैं, ये दुकान भी मीना बाज़ार में ही है। तो देखे यार दुबई बिच असी ना, मतलब तेरे प्राण ने 14 दिरहम बिच पेट भर के खाना खाता सी यार, मज़ा आ जाता सी। जिस टाइम ते मैं गया सी ना, उस टाइम ते 14 दिरहम दा मतलब होंदा सी 280 रुपए इक टाइम दा, इक टाइम दा, हाँ इंटू 20 मतलब 280 रुपीस इक टाइम दा। बट पेट भर के खाना मिलता सी और वेज खाना मिलता सी, बहुत ज़्यादा वाला मेरे मन नूं तसल्ली मिलती थी, क्योंकि यार असीं क्योंकि असीं दोनों वेजिटेरियन हैं। चलिए फिर यार, जरूर जावांगे, जरूर जावांगे, जरूर जावांगे। मैं दुबई पहले निकलते हैं, असीं भी जिवें लोग सारे उड़ा घरां निकलदे असीं पैदल निकलदे। अज दी गल दस रहा, अज इक मैनूं इक बंदा मिलिया, ओह कहिंदा कि मेरा एक रिक्शे वाला हैगा सी जिहड़ा ओहदा काम करदा सी ट्रांसपोर्ट दा, ते कहिंदा मेरा रिक्शे वाला बिहार गया हैगा वे, रस्ते सारे बंद, पैदल नहीं गया, जिहड़ा रिक्शा चलांदा सी ना ओह रिक्शे दे उपर ही चला गया, उस रिक्शे दे उपर ही बिहार चला गया, जिहदे अंदर उहने 7 दिन लगा के इत्थे पहुंचे हैगा वे, 7 दिन लगा के। लोग सफ़र तो बहुत कर रहे हैं, लोग सफ़र तो बहुत कर रहे हैं, और यह बंदा है कि अपने खान पीन ही रोंदा रहता है वे, लोग कितने से कितने पहुँच गए, इन्हें सिर्फ खान पीन की पी रही है, जितने तक उतने तक ही है। हूँ मैंने कह रहा है मैं चांदनी चौक गया वहाँ सवेरे, चांदनी चौक गया वीरे, हाँ फिर मनोगे नहीं, किसी टाइम पर चांदनी चौक ऐ सीन सी कि अगर अंगद गया है ना, हाँ तो घटो 12-15 आइटम टेस्ट करके आएगा। सही गल है यार, ना चांदनी चौक भी तो होता कि अभी सवेरे पहुँच जाइए ना, एक दिल्ली का वरदान सी दिल्ली नूं मिलिया सी, दिल्ली चेक कुछ भी खा के आ जाओ, ज्ञानी जी आइसक्रीम, ज्ञानी जी फलूदा, राजभोग दे तुहाड़े कचौड़ी, आलू शर्मा जी दे समोसे, ओए पिछे राजपाल दे ओहदे ओह की कहिंदे ने आप जी दे छोले भटूरे, पूड़ी छोले भटूरे, पूड़ी छोले, पूड़ी आलू, समोसे, जलेबियां। मैं घूमन नहीं गया कि मेरा जो नवा चैनल है वो सब्सक्राइब ना करन, लोग घूमन नहीं गया, मैं तो मेडिकल समान लैन गया सी उधर भागीरथ पैलेस तो। बट सच्ची गल दस रहा यार कि चांदनी चौक वाली जो मेन लेन सी, जो मैंने चांदनी चौक की लेन सी, उत्थे अजे बंदा नहीं सी यार। चेक कर रहे हो बंदा कितना चटोरा है वे, चेक कर रहे हो, चेक कर रहे हो, मतलब दुनिया इस वेले ना रो रही है, कोरोना आ गया वे, ऐ हो गया, वो हो गया, बंदा इको चीज नु रो रहा है, मेनू खान नु नहीं मिल रहा, मेनू खान नु नहीं मिल रहा, मेनू खान नु नहीं मिल रहा। भागीरथ पैलेस माल लैन जा रहे, चल ठीक है, चांदनी चौक जिते छोले भटूरे, बस मैं उधर निकला, एक बार खुशबू ले लवा, बस खाना नहीं सी मैं, खाना क्यों यार, खाना नहीं, एक बार खुशबू ले लें, 2-4 मिनट उधर खड़े हो जाऊँगा, जब तल रहा है मैं देख के मेरा पेट भर जाए बस। बट चलो कोई नहीं, मिलिया कुछ नहीं, सच्ची बोल रहे पे हैं यार। सही गल है भाई, डर के तो रहना पेगा, पर यह है यार एक गल है कि आने वाले टाइम में ना जो लोग वड्डी कैटरिंग करते सन, खान पीन वाले का जो काम होता सी वड्डे लेवल से, वो सब खत्म हो जाएगा, उनका नुकसान हो रहा है। उल्टा बस उल्टा साले फ्री विच, मतलब की कहंदे ने ओ कुड़ी बसा देगा, ना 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 ना, बिना बिना खर्चा किते कुड़ी कर ले आएगा, सगन 500 बंदे ने तो है, आएगा सिर्फ 50 बंदे तो, उन्हें नुकसान है या नहीं है, या तो पेटीएम करो, गलत गल। देख इस तरह ही होएगा आने वाला टाइम, की होएगा असि लोगों को इनविटेशन कार्ड भेजेंगे ऑनलाइन ते, ऑनलाइन ते या व्हाट्सएप ते, नाल पेटीएम नंबर लिंक कर देंगे, नाल असि पेटीएम नंबर लिंक कर देंगे, ओ जीवी ओ जीवी पेटीएम करेगा ना, असि इधर स्विगी का स्विगी कर देंगे, इंडियंस आ रहे हैं, इंडियंस जवाब ला भी देंगे। सही गल है, सही गल है, आने वाला टाइम ना यही होएगा, देखी देखी फैक्ट है गावे, आने वाला टाइम होएगा या असि होवांगे उस टाइम ते, रब ही जानता है, समझ कुछ नहीं आ रहा। ठीक गल है यार, वैसे 4 दिन की जिंदगी है, 3 दा कोरोना ले गया 3 दिन दा कोरोना ले गया, एक दिन साडा खान पीन दा लग गया। वैसे इस वेले ना जिन्ने भी न्यूज चैनल वाले है ना यार, वह एवं दी चीजा दिखाते रहते हैं, बंदा वैसे ना डरे, 2 मिनट न्यूज चैनल लगा ले, तीजे मिनट अगर न्यूज चैनल बंद नहीं किया ना, बंदा सुसाइड कर ले। सही गल है, डराता इन्ना डरा तो
ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਿ ਸਿਰਫ ਕਰੋਨਾ ਵਾਲੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨਾਲ ਡਰਾ ਰਹੇ ਨੇ, ਇਸ ਵੇਲੇ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਨੇ ਚਾਈਨਾ ਚਾਈਨਾ ਦੇ ਨਾਲ ਲੜਾਈ ਵਰਲਡ ਵਾਰ ਦੀ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਵਰਲਡ ਵਾਰ ਦੀ ਗੱਲਾਂ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਚਾਈਨਾ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਚਲੋ ਠੀਕ ਹੈ, ਪਰ ਦਿਖਾਓ ਨਾ ਯਾਰ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਅੰਦਰ ਅੰਦਰ ਕਰ ਲਓ, ਬੱਚੇ ਵਿਚਾਰੇ ਕੀ ਕਰਨਗੇ ਜਿਹਨਾਂ ਕੋਲ ਹਿਸਟਰੀ ਵਿੱਚ ਪਹਿਲੀ ਦੋ ਵਰਲਡ ਵਾਰ ਦੀ ਲੜਾਈ ਦੀ ਗੱਲਾਂ ਦੇ ਕੁਐਸਚਨ ਸੀ ਉਹਦੇ ਆਨਸਰ ਨਹੀਂ ਯਾਦ ਹੋ ਰਹੇ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਗੂਗਲ, ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਇੱਕ ਹੋਰ ਚੈਪਟਰ ਵਧ ਗਿਆ ਯਾਰ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸੋਚੋ ਯਾਰ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਸੋਚੋ, ਚਲੋ ਸਾਡਾ ਰੱਗੀ ਹੈ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਛੋਲੇ ਦੇ ਕੇ ਪਾਸ ਹੋ ਗਏ, ਇਹ ਤਾਂ ਉਹ ਵੀ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਦੱਸ ਰਿਹਾ ਜੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਥਰਡ ਵਿੱਚ ਕੰਪਾਰਟਮੈਂਟ ਆਈ ਸੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ, ਐਸਾ ਉਹ ਜ਼ਬਰਦਸਤੀ ਕੰਪਾਰਟਮੈਂਟ ਆਈ ਜ਼ਬਰਦਸਤੀ ਮੈਂ ਰਿਪੋਰਟ ਕਾਰਡ ਭੇਜ ਦਾਂਗਾ, ਮਤਲਬ ਕੁਝ ਵੀ ਕੁਸੇੜ ਦਿਓ, ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਸੀ ਜੋ ਮਰਜ਼ੀ ਕਰੀ, ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਸੀ ਵਲੌਗ ਬਣਾਉਣਾ ਸੀ, ਵਲੌਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਝ ਵੀ ਕੁਸੇੜ ਦਈਏ, ਕੁਸ ਜਾ ਬੜ ਸਾਲੇ ਅੰਦਰ ਵੜਨਾ ਪਏਗਾ ਤੈਨੂੰ, ਹੈ ਨਹੀਂ ਸਹੀ ਗੱਲ ਕਹਿ ਰਿਹਾ, ਨਿਊਜ਼ ਚੈਨਲ ਮੇਰਾ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਗੱਲ ਫੈਕਟ ਹੈ ਕਿ ਯਾਰ ਕਿ ਨਿਊਜ਼ ਚੈਨਲ ਵਾਲੇ ਨਾ ਯਾਰ ਸਾਨੂੰ ਨਾ ਮਤਲਬ ਕਿ ਤੂੰ ਘਰ ਕੀ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਇੰਨਾ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਹੁੰਦਾ, ਉਸ ਤੋਂ ਵੀ ਅੱਗੇ ਦੀ ਰਿਪੋਰਟ ਦੇ ਦਿੰਦੇ ਨੇ, ਜੋ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਹਾਂ ਉਹ ਤਾਂ ਹੋਏਗਾ, ਹਾਂ ਜੋ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਉਸ ਤੋਂ ਅੱਗੇ ਦੀ ਪੂਰੀ ਦੀ ਪੂਰੀ ਸੀਨਰੀ ਤਿਆਰ ਕਰਕੇ ਨਾ ਰਿਪੋਰਟ ਬਣਾ ਕੇ ਵੀਡੀਓ ਬਣਾ ਕੇ ਦੇ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਇਹ ਦੇਖੋ ਇਹ ਹੋ ਰਿਹਾ ਇਹ ਹੋ ਰਿਹਾ ਇਹ ਹੋਏਗਾ ਇਹ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਮਤਲਬ ਨਾ ਕੁਛ ਓਵਰ ਚਲਾ ਜਾਂਦਾ, ਹੋਰ ਜੋ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦਿਖਾਉਣੀਆਂ ਇੰਨਾ ਡਰਾ ਦਿਖਾਉਂਦੇ ਆ ਨਾ, ਬਟ ਜੋ ਚੀਜ਼ ਐਵੇਂ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਨਾਲ ਬੈਠਾ ਹੋਇਆ ਬੰਦਾ ਵਰਲਡ ਵਾਰ ਨੂੰ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦੇਗਾ, ਬਟ ਜੋ ਚੀਜ਼ ਦਿਖਾਉਣੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਨਾ ਉਹ ਨਹੀਂ ਦਿਖਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਸਹੀ ਗੱਲ, ਕਦੀ ਵੀ ਉਹ ਚੀਜ਼ ਨਹੀਂ ਦਿਖਾਉਣਗੇ, ਸਿਰਫ ਉਹੀ ਦਿਖਾਉਣਗੇ ਜਿਸ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਦੀ TRP ਵਧੇ, ਸਿਰਫ ਆਪਣੀ TRP ਨੂੰ ਲੱਗੇ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ ਘੁਮਾਉਣ ਤੇ, ਭਾਰਤ ਕੇ ਨਾਗਰਿਕ ਹਮਾਰਾ ਮੈਂ ਨਾਮ ਖਰਾਬ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਬਟ ਯਾਰ ਸੱਚੀ ਗੱਲ ਦੱਸ ਰਿਹਾ, ਮਾਰਕੀਟ ਪੂਰੀ ਖਾਲੀਆਂ ਨੇ, ਮਾਰਕੀਟ ਡਾਊਨ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ, ਆਨਲਾਈਨ ਸ਼ੋਪਿੰਗ ਕਰਦੇ ਰਹੋ, ਮਾਲ ਤਾਂ ਖਰੀਦਿਆ ਇਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੇ, ਮਾਲ ਤਾਂ ਖਰੀਦਿਆ ਹੀ ਹੈ, ਮੁੰਡਾ ਆਪਣੀ ਪ੍ਰਮੋਸ਼ਨ ਕਰਦਾ ਪਿਆ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਆਨਲਾਈਨ ਦਾ ਸਾਰਾ ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਪਿਆ, ਜਦ ਕੋਈ ਕਿਸੇ ਸਾਡੀ ਪ੍ਰਮੋਸ਼ਨ ਕਰਨ 'ਚ ਭਰੋਸਾ ਨਾ ਰੱਖੇ ਨਾ, ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਖੁਦ ਦੀ ਪ੍ਰਮੋਸ਼ਨ ਕਰਨ 'ਚ ਭਰੋਸਾ ਰੱਖਦੇ ਹਾਂ, ਕੀ ਕਰੀਏ, ਸਮਝ ਆ ਗਿਆ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ, ਮੁੰਡਾ ਬਜ਼ਾਰ ਕੀ ਕਰੀਏ, ਮੁੰਡਾ ਬਜ਼ਾਰ ਕਿ ਮੁੰਡਾ ਸਾਡਾ ਆਨਲਾਈਨ ਮਾਲ ਵੇਚਦਾ ਹੈਗਾ, ਹੋਵੇ ਫਲਿੱਪਕਾਰਟ 'ਤੇ ਵੀ, ਐਮਾਜ਼ੋਨ 'ਤੇ ਵੀ, ਹੋਰ ਵੀ ਕਈ ਆਪਣੀ ਦੀ ਸਾਈਟਸ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ, ਜਦੋਂ ਪਰ ਲੱਗਿਆ ਰਹਿੰਦਾ ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਵਲੌਗ ਬਣਾ ਕੇ ਸਾਰਾ ਸਮਾਨ ਦਿਖਾਵਾਂਗਾ, ਫਿਕਰ ਨਾ ਕਰੋ, ਉਹਦਾ ਬਸ ਸਾਡੇ ਬੰਦੇ ਕੋਲ ਹਲੇ ਨਾ ਉਹ ਅਪੁਆਇੰਟਮੈਂਟ ਨਹੀਂ ਹੈ ਸਾਡੇ ਕੋਲ, ਅਤੇ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਅਪੁਆਇੰਟਮੈਂਟ ਦੇ ਦੇਣ ਸਾਨੂੰ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਚਲਾ ਚੱਲੀਏ ਹੁਣ ਘਰ ਚੱਲੀਏ, ਘਰ ਜਾ ਕੇ ਕੀ ਕਰਨਾ ਫਿਰ, ਆਰਾਮ ਕਰੀਏ, ਹੁਣ ਕੀ ਕਰਨਾ ਪਏਗਾ, ਇਹੀ ਕਰਨਾ, ਘਰ ਜਾ ਕੇ ਫਿਰ ਆਰਾਮ ਕਰੀਏ, ਮੈਂ ਜਲਦੀ ਸੌ ਗਿਆ, ਪਤਾ ਕਿਉਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਸਵੇਰੇ ਉੱਠ ਕੇ ਆਰਾਮ ਕਰਨਾ ਸੀ, ਸਵੇਰੇ ਉੱਠ ਕੇ ਆਰਾਮ ਕਰਨਾ ਸੀ, ਪਰ ਚੱਲ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੁਣ ਘਰ ਚੱਲੀਏ, ਕਿਉਂਕਿ ਵੀਡੀਓ ਬਹੁਤ ਲੰਬੀ ਹੋ ਗਈ ਹੈ, ਇਸ ਨੂੰ ਨਾ ਮੈਨੂੰ ਐਡਿਟ ਕਰਨ ਵਿੱਚ ਨਾ ਜਾਨ ਨਿਕਲ ਜਾਏਗੀ, ਸਵੇਰ ਦੇ 3 ਤੋਂ 4 ਵਜੇ ਰੁਕਣੀ ਰੁਕਣੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਸਾਰੀ ਐਡਿਟਿੰਗ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਕਰਾਉਂਦੇ ਹੈ, ਹੈ ਵਟਸਐਪ ਸਿਰਫ ਥੱਲੇ ਇੱਕ ਇੰਨਾ ਜਿਹਾ ਵੀ ਨਾਮ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੇ ਮੇਰੇ, ਸਾਰੀ ਐਡਿਟਿੰਗ ਸੋਫਟਵੇਅਰ ਦੱਸੀ, ਕਿਹੜੇ ਸੋਫਟਵੇਅਰ ਤੋਂ ਕਰਦਾ ਮੈਂ, ਤੂੰ ਮੈਂ ਰਾਸ ਖੋਲਾਂ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਬੋਲੀਦਾ, ਸਾਰੀ ਐਡਿਟਿੰਗ ਮੇਰੇ ਕੋਲ, ਚਲੋ ਚਲੋ ਯਾਰ ਚਲੀ ਯਾਰ, ਬਹੁਤ ਕਾਫੀ ਗੱਲਾਂ ਹੋ ਗਈਆਂ ਨੇ, ਕਾਫੀ ਗੱਲਾਂ ਹੋ ਗਈਆਂ ਨੇ, ਇਸ ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਖਤਮ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿਉਂਕਿ ਵੀਡੀਓ ਆਲਰੇਡੀ ਬਹੁਤ ਲੰਬੀ ਹੋ ਗਈ ਹੈ, ਤੇ ਅਗਰ ਮੇਰੇ ਕੋਈ ਵਧੀਆ ਜੇ ਪੰਚਸ ਅਗਰ ਕੱਟ ਕਰਦੇ ਨਾ, ਮੈਂ ਥੱਲੇ ਕਮੈਂਟਸ ਵਿੱਚ ਦੱਸ ਦਾਂਗਾ ਕਿ ਇਹ ਬੰਦਾ ਕੱਟ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਮੇਰੇ ਪੰਚਸ ਨੂੰ, ਅੱਛਾ ਬਾਕੀ ਅਗਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਯਾਰ ਅੱਜ ਵਾਲੀ ਵੀਡੀਓ ਵਧੀਆ ਲੱਗੀ ਹੈ ਨਾ, ਤਾਂ ਗਿਵਸ ਅ ਬਿਗ ਥੰਬਸ ਅਪ, ਡੋਂਟ ਫੋਰਗੇਟ ਟੂ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਮਾਈ ਚੈਨਲ, ਆਈ ਵਿਲ ਸੀ ਯੂ ਇਨ ਦਾ ਨੈਕਸਟ ਵਲੌਗ, ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰਕੇ ਜਾਣਾ ਯਾਰ, ਅਗਰ ਇੱਥੇ ਤੱਕ ਤੁਸੀਂ ਵੀਡੀਓ ਦੇਖ ਲਈ ਹੈ ਨਾ, ਤਾਂ ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ ਲਾਈਕ ਵੀ ਕਰਨਾ, ਠੀਕ ਹੈ, ਮਿਲਦੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਕਿਸੇ ਬੜੀ ਅਸੀਂ ਵੀਡੀਓ ਕੇ ਅੰਦਰ, ਤਦ ਤੱਕ ਲਈ ਯੋ ਮਨਜੋਤ ਸਿੰਘ, ਮੁੰਡੇ ਨੇ ਮਤਲਬ ਹੈਸ਼ਟੈਗ ਯੋ ਮਨਜੋਤ ਸਿੰਘ, ਸਹੀ ਬਾਤ, ਪ੍ਰਮੋਸ਼ਨ ਸਾਡਾ ਨਾਮ ਹੀ ਲੈਣ ਦੇ ਰਹੇ ਹੋ, ਅਸੀਂ ਖੁਦ ਵਿਛੜਦੇ ਹਾਂ, ਕਿਆ ਕਰੇ ਮੰਦਾ ਬਾਜ਼ਾਰ, ਠੀਕ ਹੈ ਚਲੋ, ਓਕੇ ਬਾਏ ਬਾਏ।